हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज आप सोच रहे हैं गुरुजी एक्सेल की फाइल ना खोल के नीम की पत्तियाँ क्यों तोड़ रहे हैं। जी दोस्तों, आज मैं नीम की पत्तियों के फ़ायदे बताऊंगा। जैसा कि आप जानते हैं कि मधुमेह, भूख न लगना, त्वचा रोग, जिगर के रोग, मसूड़ों की बीमारी, कुष्ठ रोग, नेत्र विकार, अल्सर आदि बीमारियों को ये नीम की पत्तियाँ ठीक कर देता है। लेकिन जो आप जानते हैं उसे ना बता के आज मैं वो बताऊँगा जो आप नहीं जानते। कितनी पुरानी से पुरानी खांसी हो, इसकी नीम की पत्ती को 3 से 4 नीम की पत्ती आप अपने मुंह में डालिए और डाले रहिए जब तक ये गल के ख़त्म ना हो जाए आपके मुंह में। आप ऐसा 15 दिन करिए, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। कितनी पुरानी से पुरानी खांसी हो, इसकी गारंटी है।